नमस्कार, पेन हीलर अभिजीत चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आप लोग को एक सिंगल पॉइंट सिखाऊंगा, एक सिंगल टेक्निक सिखाऊंगा जिसको इस्तेमाल करके आप बहुत सारे बीमारी को ठीक कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल में नया हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। जैसे ही मैं नया नया वीडियो अपलोड करूंगा वैसे ही आपके पास पहुंचेगा। आज मैं सिखाऊंगा आपको वो मेडुला ट्रीटमेंट, जादुई मेडुला ट्रीटमेंट जिसको इस्तेमाल करके आप बहुत सारे बीमारी को ठीक कर सकते हैं। ये मेडुला ट्रीटमेंट में प्रोड्यूस होगा एसिटाइल कोलिन करके एक न्यूरोट्रांसमीटर जो क्रेनियल नर्व को एक्टिवेट करता है, क्रेनियल नर्व का कार्य क्षमता को और बढ़ा देता है। ये ट्रीटमेंट देखिए, आप जिन बच्चों को, ये एडल्ट को सांस में दिक्कत होता है, कोई बच्चा देखा होगा आपने, थोड़ा सा बात करने के बाद भी लंबा सा गहरा सांस लेता है, जैसे उसको लगता है कि ऑक्सीजन की कमी हुआ है। थोड़ा बात किया, बाद थोड़ा सा चला, लंबा गहरा लॉन्ग डीप ब्रीथ लेता है, मतलब उनका ऑक्सीजन की कमी हो रहा है। तो ये ट्रीटमेंट देके आप इन बच्चों को या बुजुर्गों को आप ठीक कर सकते हैं। किसी आदमी को देखा होगा, उनको लगता है रात को सोते सोते सांस बंद हो जा रहा है, तो उस पेशेंट को भी आप ये ट्रीटमेंट दे सकते हैं। मैस्थेनिया ग्रेविस ये डिजीज है जिस बीमारी में आंख का पलक अपने आप बंद हो जाता है, अपने आप क्लोज हो जाता है, मसल में स्ट्रेंथ नहीं रहता है इन पेशेंटों का। तो ये ट्रीटमेंट देके जिसके बॉडी के अंदर मसल लूज हो गया है, उसको स्ट्रेंथ नहीं है, उनके बॉडी के अंदर स्ट्रेंथ दे सकते हैं। बॉडी का जो लूज मसल है उसको टाइट कर सकते हैं। जो आदमी थोड़ा सा चलते ही थक जाता है, उनके लिए भी ये ट्रीटमेंट एक बड़ा रामबाण की तरह काम करेगा, क्योंकि ये ट्रीटमेंट देते ही रेस्पिरेटरी सिस्टम के जो कार्य क्षमता है, लंग्स का जो कैपेसिटी है वो बढ़ जाता है। जिनके मुंह के अंदर स्लेवा प्रोड्यूस नहीं होता है, मुख ड्राई रहता है, उनके लिए भी ये आप ट्रीटमेंट दे सकते हैं। सिर्फ एक छोटा सा स्मॉल सा ट्रीटमेंट है जिसको इस्तेमाल करके आप बहुत सारे बीमारी को ठीक कर सकते हैं। इस ट्रीटमेंट का नाम है 15 मेडुला, 15 मेडुला। ये 15 मेडुला प्रोड्यूस करता है एसिटाइल कोलिन करके एक न्यूरोट्रांसमीटर। ये प्रोड्यूस करके ये जितना बीमारी के बारे में बताया मैंने, इनको ठीक कर सकते हैं। चलिए आइए देखिए कैसे ट्रीटमेंट देना है। ये जो अपना कान है, कान के सीधाई पे, यहाँ पे इधर से लेके इधर तक थोड़ा सा टेल्कम पाउडर लगा दीजिए, लेफ्ट में और राइट में दोनों तरफ। उसके बाद 30 बार 30 टाइम्स। ये 15 मेडुला है, ये पेयर में काउंटिंग होता है मेडुला ट्रीटमेंट। 15 मेडुला बोला तो सिंगल बार करेंगे तो 30 बार रबिंग करना पड़ेगा, 30 टाइम्स घिसाई करना पड़ेगा। कहां से? यहां से लेके इधर तक। थोड़ा सा टेल्कम पाउडर लगा लीजिएगा तो स्मूथली फिंगर रबिंग होगा। तो कैसे करना है देख लीजिए। ठीक इधर से ये फिंगर लेके 30 टाइम, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30। 30 बार लेफ्ट में करना है, तुरंत 30 बार राइट में करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30। 30 बार लेफ्ट में, तुरंत 30 बार राइट में। उसके बाद 30 सेकेंड का गैप रखना है, होल्ड करना है, हाफ सेकेंड 30 सेकेंड, हाफ मिनट 30 सेकेंड का गैप देना है। उसके बाद फिर 15 टाइम्स यहां से लेके इधर रबिंग करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30।
फिर रुकना नहीं है, तुरंत राइट साइड में 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30। तो 30 टाइम्स लेफ्ट में, 30 टाइम्स राइट में। अच्छा से ध्यान से सुनिए, 30 बार पहले लेफ्ट में करना है, फिर 30 बार राइट में। पहले लेफ्ट, उसके बाद राइट, 30 टाइम्स। 30 से ना एक ज्यादा होना है ना एक कम होना है। उसके बाद 30 सेकेंड का गैप, हाफ मिनट का गैप, फिर दोबारा 30 टाइम्स रबिंग करना है, घिसना है लेफ्ट में, 30 टाइम्स राइट में। फिर हाफ सेकेंड का 30 सेकेंड का गैप, हाफ मिनट का गैप देना है, फिर 30 बार लेफ्ट में, 30 बार राइट में। इस तरह 3 बार करना है। 30 बार दिया लेफ्ट राइट, 30 सेकेंड का गैप, 30 बार 30 सेकेंड गैप, 30 बार 30 सेकेंड गैप। प्लेस हमारा ये। तो ये छोटा सा ट्रीटमेंट देके जिनका लंग्स का कैपेसिटी कम है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है, जिनके अंदर सांस लेने में दिक्कत है, किसी भी वजह से आपको सांस में प्रॉब्लम हो रहा है, आप ये ट्रीटमेंट दे सकते हैं। मैस्थेनिया ग्रेविस केस में आप जो पेशेंट है जिनका मसल लूज हो जाता है, आपका पलक अपने आप गिर जाता है, उस पेशेंट का आप ये ट्रीटमेंट दे सकते हैं। जबरदस्त रिजल्ट मिलेगा। ये क्रेनियल नर्व का जो मेडुला ट्रीटमेंट दिखाया मैंने पहले भी, 1 to 12 क्रेनियल नर्व, इस ट्रीटमेंट के बीच में अगर ये ट्रीटमेंट देंगे इनके साथ, तो जो मेडुला ट्रीटमेंट पहले दिया हुआ है 1 से 12 क्रेनियल नर्व को एक्टिवेट किया हुआ, उसका कार्य क्षमता को भी ये बढ़ा देगा। जिसका मुंह ड्राई रहता है, ये ट्रीटमेंट देते मुंह के अंदर सलाइवा प्रोड्यूस होगा और मुंह का ड्राइनेस खत्म हो जाएगा। तो छोटा सा ये ट्रीटमेंट अपनाइए और अपने आप को स्वस्थ कीजिए। ये खुद भी कर सकते हैं या घर में अगर कोई है आपका करने वाला तो उनसे भी आप कर सकते हैं। लेकिन याद रखिए, बाएं से शुरू होना है, फर्स्ट बाएं में होना है, लेफ्ट साइड में, उसके बाद राइट साइड में गाने में। 30 से ना एक ज्यादा ना एक कम। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट एंड शेयर करने में मत भूलिए। और चैनल में आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए। जैसे मैं नया नया वीडियो, नया नया टिप्स, नया नया हेल्थ टिप्स आपको दूंगा, उसे ही आपके पास पहुंचेंगे। इसी के साथ आज वीडियो समाप्त कर रहा हूं। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।